أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ذمہ داران جمعیت اہل حدیث کرناٹک و گوا علماء کرام اور حاضرین آج کا یہ جو عظیم الشان اجلاس منعقد کیا گیا ہے میں سب سے پہلے اللہ رب العالمین کا اس بات پہ شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے مجھ کو یہاں کچھ کہنے اور آپ کو دین کی کچھ باتیں سننے کا اللہ نے موقع عطا فرمایا دعا فرمائیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کہنے سننے سے زیادہ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے میرے اسلامی بھائیو مجھ سے ہمارے ناظم اجلاس شیخ عبدالرزاق صاحب نے کہا کہ عبدالوہاب جامعی صدارتی خطاب کریں گے اور دعوت اہل حدیث کیا ہے اس پر کچھ روشنی ڈالیں گے میری مثال کچھ اس طرح کی ہے کہ اگر کسی کو مسلسل چلنے سے روکا جائے اس کو بٹھا دیا جائے کچھ عرصے کے بعد اس کو چلنے کے لیے کہا جائے تو ظاہر بات ہے کہ وہ لڑکھڑائے گا صدارت کی کرسی پر بٹھا کر کے گھنٹوں اور پھر تقریریں سننے کے بعد آخر میں جو موقع دیا جاتا ہے ایسے موقع پر جبکہ کرسیاں اٹھائی جاتی ہیں یا کھانا تقسیم ہوتا ہے یا اذان ہو جاتی ہے یا لوگ وضو کے لیے اٹھنے لگتے ہیں اس موقع پر کہا کرتے تھے کہ صدارتی خطاب ہوگا آج میں نے ناظم اجلاس سے کہا کہ مجھے جماعت کو دعوت توحید کیا ہے اس پر کچھ کہنی ہے مجھے کچھ کہنا ہے تو میں کوشش کروں گا کہ دعوت توحید کیا ہے چند باتیں آپ کے سامنے گزارش پیش کروں گا پیش کرنے کوشش کروں گا میرے اسلامی بھائیو آپ بورڈ پہ دیکھ رہے ہیں اس کانفرنس کا اس اجتماع کا نام رکھا گیا ہے صراط مستقیم کانفرنس جماعت اہل حدیث اس روئے زمین پر بالخصوص ہندوستان کی سرزمین پر صراط مستقیم کی دعوت دینے والی جماعت ہے صراط مستقیم ہم اور آپ سورہ فاتحہ پڑھتے اہدنا صراط المستقیم ہمیں سیدھا راستہ دکھا ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں صراط مستقیم دکھا صراط مستقیم پہ چلا صراط مستقیم کیا ہے صراط مستقیم دین اسلام کا راستہ ہے صراط مستقیم کتاب اللہ و سنت رسول اللہ کا راستہ ہے صراط مستقیم قرآن و حدیث کا راستہ ہے
सिरात मुस्तकीम अल्लाह का दिखाया हुआ उस रास्ते पर जिस पर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चल करके उम्मत को बताया, सहाबे किराम ने दुनिया के सामने इस पर अमल करके बेहतरीन नमूना पेश किया। सिरात मुस्तकीम अल्लाह के रसूल का रास्ता, दीन इस्लाम का रास्ता, कुरान और हदीस का रास्ता, वो रास्ता जिस पर सहाबा और सलफ सालिहीन ने इस पर चल करके दिखाया, वो सिरात मुस्तकीम है। सिरात मुस्तकीम मेरे भाइयों, उसके बाद इहदिना सिरात अल मुस्तकीम, हम कहते हैं इहदिना सिरात अल मुस्तकीम सिरात अल लदीन अनअमता अलैहिम, वो रास्ता जिस पर चलने से ऐ अल्लाह तेरा इनाम नाजिल हुआ किन पर? नबियों पर, रसूलों पर, सिद्दीकीन पर, शहदा पर, सालिहीन पर। मालूम यह हुआ कि जमात अहले हदीस की दावत जो दुनिया के सामने पेश करने जा रही है, ये कोई अजनबी दावत नहीं है, ये कोई नई दावत नहीं है। हमारे बहुत से नौजवान, हमारे बहुत से भाई ये कहते हैं, और हमारा भी तकरीबन नौजवानी में यही आलम था, यही ख्याल था कि लोग जमात अहले हदीस के नाम से कतराते और घबराते हैं, जमात अहले हदीस के नाम से लोग दूर भागते हैं, इसलिए हमको कोई नया नाम रखना चाहिए। इसीलिए मैंने सबसे पहले कर्नाटक के इस शहर चित्रदुर्गा में ऑल कर्नाटका यूथ सेल्फी मूवमेंट के नाम पर हमने एक बहुत जबरदस्त कॉन्फ्रेंस यहां मुनाकिद की 1988 में। उसके बाद पूरे कर्नाटक में, पूरे जुनूब में अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक अहले हदीस के अंदर एक इनखिलाफ पैदा हो गया। यह हमारा ख्याल था, लोगों ने इस बात को इतना ज्यादा आम किया और इतना ज्यादा फैलाया, उसकी नशर इशाद की, गैर तो गैर अपने भी जामिया से, मदारिस से फारिगीन भी ये कहते हुए कल भी नहीं थकते थे, और आज भी कुछ नौजवान कहते हैं कि जमात अहले हदीस के नाम पर लोग घबराते कतराते हैं, इसलिए नए नाम से काम करना चाहिए। पता नहीं कितने दावा सेंटर शुरू हो गए हैं और नए नए नाम रख करके वो दावती काम कर रहे हैं। इस सरजमीन पर आप किसी भी नाम से काम कीजिए, चाहे वो कितना ही अच्छा, कितना ही खुशनुमा नाम क्यों ना हो, आप जो भी काम करेंगे अहले हदीस का ये जुमला, ये लफ्ज आपका ताखुब करेगा। कहीं प्रोग्राम कीजिए, लोग पूछते हैं कौन है, कहते हैं अहले हदीस नौजवान। ये कौन है? अहले हदीस जमात के अफराद हैं। मेरे भाइयों, जमात अहले हदीस के लिए, इस्लाम की तशहीर के लिए, इस्लाम के तारुफ के लिए यहां आपके असलाफ ने बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी हैं, बड़े इशारो कुर्बानी से काम लिया है। इस सरजमीन पर अल्लाह का नाम लेने वाला कोई नहीं था, अल्लाह को पहचानने वाला कोई नहीं था। अल्लाह सुबहान व तआला के जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन के मकाम पर औलिया ने, बुजुर्गों ने ले लिया था, और आज भी तौहीद किस चिड़िया का नाम है? जलसों में, कॉन्फ्रेंसों में तौहीद पर कहते हुए लोग घबराते डरते हैं, कहते हैं कि इससे जोड़ नहीं बल्कि तोड़ हो जाए। जोड़ की बात कीजिए, तोड़ की बात ना कीजिए। लोग ये भी कहते, नारा देते हैं, किसी को ना छेड़ो, किसी को अपना ना छोड़ो, अपना मत छेड़ो, ना छोड़ो किसी को मत छेड़ो। कुफारे मक्का ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो यही कहा था, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपके खिलाफ कुछ नहीं कहेंगे, आप हमारे खिलाफ मत कहिए। ये क्या दावत है, ये क्या नारा है, ये खुशनुमा नारा है जिसको लोग ले लेते हैं, अपना नहीं छोड़ेंगे, किसी को नहीं छेड़ेंगे, हक को छुपाएंगे, तौहीद की दावत नहीं देंगे। मेरे भाइयों, ये जो स्टेज है, जो हमने अनावीन दिया है, बहुत सोच समझ कर हमने दिया है, ये वो अनावीन है। अगर आप इस पर समझ करके, इसको सुन करके अमल कर ले, इंशाल्लाह आपकी दुनिया और आखिरत दोनों कामयाब है। दुनिया और आखिरत में आपकी सुरखरुई सरफराजी है, नजात इसी तौहीद पर है। इस तौहीद के बगैर आखिरत में नजात नहीं है। तौहीद तो यह है कि खुदा हश्र में कह दे, ये बंदा दो आलम में खफा मेरे लिए। मेरे भाइयों, तौहीद पर शेख अजहरुद्दीन साहब की तकरीर हुई, قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, कह दीजिए ऐ नबी, मेरी नमाज, नमाज का हर रुकन, चाहे वो खियाम हो, चाहे वो रुकू हो, चाहे वो कौमा हो, चाहे वो सजदा हो, चाहे वो कादा हो, चाहे वो हमदो सना हो,
इबादत जो हम नमाज के सूरत में करते हैं, इसका हर जुज अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। कुल इन्ना सलाती, कह दीजिए कि मेरी नमाज अल्लाह के लिए, खादा अल्लाह के लिए, रुकू अल्लाह के लिए, सजदा अल्लाह के लिए। ये जो सजदे गैरों के सामने किए जा रहे हैं, जिसको देख करके कलीजा जलता है, जिसको देख करके कलीजा मुंह को आता है, इनके सामने हक की दावत, कौन पेश करे? अगर आप नहीं पेश करेंगे, अगर आपने हक की दावत पेश नहीं की, तौहीद की दावत दुनिया के सामने पेश नहीं की, आखिरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे आप अल्लाह ताला आपसे सवाल करे, अल्लाह आपसे पूछे कि आप तौहीद को समझते थे, तौहीद को जानते थे, आपने इसको छुपाया, खौफ के मारे, डर के मारे, तौहीद के असरात इंसानी जिंदगी पर, तौहीद के असरात इंसानी जिंदगी पर क्या होते हैं? तौहीद के असरात इंसानी जिंदगी पर वो होते हैं कि एक नाजुक बदन आसिया ने फिरौन के सामने हक की दावत पेश की, फिरौन ने आसिया को लिटा करके उनके हाथों में मेखें गाड़ दी, पैरों में मेखें गाड़ दी, लेकिन वो अल्लाह की बंदी आखिरी वक्त तक अल्लाह अल्लाह कहती रही। जब जान कनी का वक्त आया, जान जाने का मौका आया, आसिया की जबान, आसिया के होठ जुम्बिश करने लगे। सोचा फिरौन कि शायद मेरी बीवी आसिया मुझसे माजिरत चाह रही है, मुझसे माफी मांग रही है। कहा, सुनो क्या कह रही है। आसिया कह रही है, आसिया कह रही है अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रही है, रब्बी नजनी मिन फिरौन व अमली, ऐ अल्लाह मुझे फिरौन और फिर फिरौन के इस जालिम इनके कारिंदों से नजात दे, व नजनी मिन अल कौमी जालिमीन, जालिम कौम से मुझे नजात दे, रब्बी बनी ली इंदका बैतन फिल जन्ना, ऐ अल्लाह मैं सारी मुसीबतें बर्दाश्त कर सकती हूँ लेकिन तौहीद को नहीं छोड़ सकती हूँ, इसके बदले ऐ अल्लाह मैं तेरे पड़ोस में जन्नत की तलबगार हूँ। ये तौहीद के असरात, जब इंसान तौहीद पर कायम हो जाता है, तौहीद पे साबित कदम रहता है, सारी दुनिया से टकराने की ताकत और कुव्वत उसके अंदर पैदा हो जाती है, समंदर से, चट्टानों से टकरा जाता है लेकिन वो अपने तौहीद पे कायम रहता है। जमात अहले हदीस की स्टेज से तौहीद की दावत दी जाती है, वो एक सजदा जिसे तो गिरा समझता है, हजार सजदों से आदमी को देता है नजात। जो मैं सरबा सजदा हुआ कभी तो जमीन से आने लगी सदा, तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। ये नमाजें हमारी, ये इबादतें हमारी सब बेकार हैं अगर हमारी तौहीद मजबूत नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह अनाम में फरमाया, कुल इन सलाती व नुसुकी, कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, इबादत की सारी किस्में, इबादत की सारी रस्में, जानी माली बदनी इबादतें फकत अल्लाह सुबहानहू व तआला के लिए। इस दावत को आम करने के लिए आपको उठकर खड़े होना है, इस दावत को आम करने के लिए आपको चौराहों पे जाना है, मस्जिद की चार दीवारी को छोड़ करके इस तरह के खुले मैदानों में हमको ऐलान करना है कि आओ ऐ हिंदुस्तान वालों, आओ ऐ चित्रदुर्गा के बाशिंदों, हम आपके सामने तौहीद बताते हैं। तौहीद किसको कहते हैं? आपका सजदा अल्लाह के लिए होना चाहिए, आपके सजदे अल्लाह के लिए होना चाहिए, अल्लाह के अलावा किसी और के लिए आपके सजदे हराम है और ये शिर्क है। इबादत की सारी किस्में, कुर्बानी, नजर नियाज, हर चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह वाहिद के लिए। अगर आपने इस दावत को आम नहीं किया, नौजवानों, जमात अहले हदीस के नाम पर आपने काम नहीं किया, कियामत के रोज अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां आपका मुआखजा होगा, अल्लाह ताला आपसे मुआखजा करेगा। ये जमात कोई नई जमात नहीं है, ये वो जमात है, इसकी दावत वो दावत है जो दावत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जो दावत पेश की, मक्के की 13 साल जिंदगी में जो दावत पेश की जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसे कि शेख हजरुद्दीन साहब ने कहा, या अय्युहन नास खुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु, लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, कामयाब हो जाओगे। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान ही मिटाना नामो नशा हमारा। कौन सी तौहीद, किस तरह की तौहीद, किस चिड़िया का नाम है तौहीद? क्या तौहीद ही है?
क्या तौहीद यूसुफ कहते हैं कि अल्लाह मुगल्लम जहां चाहे आप सजदे करें। अल्लामा हाली ने कहा, मैं बार बार कहता हूं, अल्लामा हाली ने कहा, करे गैर गर्बुद की पूजा तो काफिर, कवाकिब में माने करिश्मा तो काफिर, जो ठहराए बेटा खुदा का तो काफिर, झुके आग पर बहर सजदा तो काफिर, मगर मोमिनों पर कुशादा ही राहे, परस्तिश करें शौक से जिसकी चाहें, नबी को जो चाहें खुदा कर दिखाएं, इमामों का रुतबा नबी से बढ़ाएं, इमामों से जा जा के शहीद मजारों पे जा जा के नजरें चढ़ाएं, न तौहीद में कुछ खलल इससे आए, न इस्लाम बिगड़े, न ईमान जाए। वो तौहीद जिससे ईमान सारी दुनिया में फैला था, हिंदुस्तान में आखिर बिगड़ गया है। मेरे इस्लामी भाइयों, बहुत सोच समझ करके हमने यहाँ तौहीद पर तकरीर करवाई है। तौहीद हिंदुस्तान में तौहीद को कोई जानने वाला नहीं था, इल्ला माशाल्लाह। तौहीद पर किताबें सबसे ज्यादा शाये की गई जमात अहले हदीस की तरफ से, तखवियतुल ईमान ये किताब ऐसी है। मेरे भाइयों से कहूंगा कि आप तौहीद तौहीद कहते रहें, तौहीद को ना समझें तो कोई फायदा नहीं है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप तौहीद को समझें, किताबें पढ़ें और तौहीद की दावत को आम करें। मेरे इस्लामी भाइयों, ये जमात अहले हदीस की दावत वही है जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत थी। वन हाजा सिराती मुस्तकीमन, ये सीधा रास्ता है, इस्लाम का रास्ता, कुरान का रास्ता, हदीस का रास्ता, सहाबा का रास्ता, जिस रास्ते पर अंबिया रसूल सिद्दीकीन शहदा ने अमल किया है, वो रास्ता सीधा रास्ता सिराते मुस्तकीम है। ये दावत अहले हदीस की है। मेरे इस्लामी भाइयों, जैसे मैंने बताया, قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين। मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी जिंदगी, मेरी मौत और मेरी हयात दीन इस्लाम के लिए है, तौहीद के लिए है, किताब सुन्नत की दावत के लिए है। किताब सुन्नत की दावत के लिए मेरी जिंदगी है। मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरबुलंदी, तेरे दीन की सरबुलंदी। दीन से मुराद यही है कि तौहीद पर अमल किया जाए, दीन से मुराद यही है कि इत्तिबाए सुन्नत पर अमल किया जाए, दीन से मुराद यही है किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह। मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरबुलंदी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाज। तौहीद के सिलसिले में मेरे भाइयों, जब आदमी तौहीद पर अमल करता है, तौहीद पर अमल करने के बाद वो इतना जरी और बहादुर हो जाता है कि दुनिया की हुकूमतों से, ताकतों से टकराने वाला हो जाता है। आग में झोंका जाए, हसबुनल्लाह व नियमल वकील कह देता है। आग में झोंका जाए, मदद के लिए फरिश्ते आकर कहते हैं कि आपकी क्या मदद करें, कहता है वो अल्लाह का बंदा, अल्लाह के बंदे सलात व सलाम हो इब्राहिम अलैहि सलात व सलाम पर, कि मेरी मदद के लिए अल्लाह काफी है, मेरी मदद के लिए अल्लाह काफी है। ये तौहीद के असरात इंसानी जिंदगी पर है। इत्तिबाए सुन्नत जमात अहले हदीस की दूसरी दावत का हिस्सा है। असल दी आमद कलामुल्ला मुअज्जम दाश्तन, पस हदीस मुस्तफा बरजा मुसल्लम दाश्त। दीन के दो माखज हैं, एक अल्लाह की किताब है और दूसरी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। बहुत ही अच्छे अंदाज में मुझसे पहले जो मुकर्रर मौलाना अब्दुल गफूर साहब जामी हफिजहुल्लाह थे, उन्होंने बताया, क़ियामत का दिन होगा, क़ियामत के दिन अगर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकायत करें हमारी, तो खाल रसूल या रब्बी इन खौमी तखज़ु हाज़ल कुरान महजूरा। क़ियामत के दिन जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफात फरमाने वाले हैं, लेकिन शिकायत भी करेंगे। जहां आप शाफे हैं वहां आप शाकी भी होंगे। शफात के बजाय शिकायत फरमाएंगे, कहेंगे कि मेरे परवरदिगार, इस मेरी कौम ने कुरान मजीद को छोड़ दिया था, कुरान मजीद की जगह पर, दरस कुरान की जगह पर दूसरी किताबों का दर्स दिया, और ये कहते हुए उनको उनके ईमान का जायजा लेना चाहिए जो कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये किताब हिंदुस्तान में कुरान मजीद से ज्यादा तबाह होती है, कुरान मजीद से ज्यादा पढ़ी जाती है। ईमान का जनाजा उड़ गया है। अपने ईमान का जायजा लेना चाहिए, अपने ईमान को दोबारा कलिमा पढ़ना चाहिए। जो लोग इस तरह की बातें करते हैं, हमारी दावत है कि आओ मुसलमानों, अगर हमने ये बातें तुम्हारे सामने पेश नहीं की कि तुम्हारा दामन, तुम्हारा ताल्लुक किताबुल्लाह से टूट गया है,
तुम्हारा ताल्लुक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से टूट गया है, अगर हमने इस दावत दुनिया के सामने नहीं पेश की, आखिर आसमान से फरिश्ते नहीं आएंगे खबर से, औलिया नहीं उठेंगे इस दावत को देने के लिए खबरों से। इसलिए हमारी ये दावत है कि तुम्हारा ताल्लुक किताबुल्लाह से होना चाहिए। कहां किताबुल्लाह से ताल्लुक है? मुझे माफ फरमाए, मुझे माफ करें। हमारे बहुत से भाई कहते हैं कि जोड़ की बात कीजिए। हाँ, हम जोड़ की बात कर रहे हैं। आपको अल्लाह के दरबार में लाकर झुकाना चाहते हैं, हम आपको अल्लाह के घर से जोड़ना चाहते हैं, हम आपको सारी दुनिया से आपका रिश्ता तोड़ करके अल्लाह वाहिद से जोड़ना चाहते हैं, और आपका हाल यह है कि आपका रिश्ता अल्लाह से टूटा हुआ है और सबसे जुड़ा हुआ है, और आप हमसे कहते हैं कि जोड़ की बात कीजिए, तोड़ की बात ना कीजिए। हम सारी दुनिया का मुकाबला करते हैं इस बात पर कि आपको सिर्फ अल्लाह से जुड़ के रहना है और अपने ताल्लुकात सबसे तोड़ देना है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था अपनी कौम से? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से उस वक्त यही कहा था जब उनके सामने सितारों को, सूरज को देकर कहा कि ये मेरा रब है, डूबने वाला मेरा रब नहीं हो सकता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस मौके पर कहा था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से मैं ताल्लुक जोड़ता हूँ, सारी दुनिया से मैं ताल्लुक तोड़ लेता हूँ। सारी दुनिया से ताल्लुक टूट जाए हमें इसकी कोई परवाह नहीं है, लेकिन एक लम्हे के लिए भी हमारा ताल्लुक अल्लाह की ज़ात से टूट जाए तो इससे हमारा खसारा। हमारी दूसरी दावत जमात अहले हदीस की कुरान मजीद और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा किए। कुरान मजीद हमारी मसाजिद में दरस कुरान, हमारी मसाजिद में दरस हदीस, उलमा से और फिर जमात के जिम्मेदारों से मैं गुजारिश करूंगा, इज्तिमा से ज्यादा जमाती हबाब को चाहिए कि खुतबात जुमा को मुफीद से मुफीदतर बनाने की कोशिश करें। अब आपके मिंबर से सिर्फ किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह की बात हो, अल्लाह का खौफ दिलाया जाए, डर खौफ पैदा हो आपके खिताबात में। हमारे बहुत से भाइयों का हाल ये है कि लच्छेदार तकरीर करने वालों को बहुत पसंद करते हैं। आजकल हमारे खुतबे, लतीफे, चुटकुले और इसी तरह जो दूसरे हजरत हिकायात पेश करते हैं, हिकायात और बुजुर्गों ने फरमाया, बुजुर्गों ने कहा, दलील नदारत दलील नहीं है, ज़ईफ़ अहादीस पर मुश्तमिल नहीं होने चाहिए, और खुतबात बहुत मुख्तसर और जामे होना चाहिए। लंबे लंबे खुतबे, लंबी लंबी तकरीरें, खवालियों की तरह अच्छे मुकर्ररीन को लाकर हम थोड़ी देर के लिए महसूस हो जाएं, लेकिन इजलास ख़त्म हो जाए, दावत तौहीद क्या है, दावत अहले हदीस क्या है, हमें मालूम ना हो। मैं बता रहा था कि ये जमात नई जमात नहीं है, ये जमात पुरानी जमात है। इस जमात के अलावा सारी जमातें नई हैं, इस जमात के अलावा सारी जमातें बात की हैं। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक ही वो थी, वमा यंतिखु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू युहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे साबिक ने कहा, मेरी जबान से जो कुछ निकलता है वह हक निकलता है, अफसोस के साथ कहना पड़ता है। अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए देवबंद के मुफ्ती साहब को, उन्होंने तबलीगी जमात के अमीर साहब की इस बात का रद्द किया है। उन्होंने तबलीगी जमात के मौजूदा अमीर ने कहा, मेरी जबान से जो कुछ निकलता है वो हक निकलता है, हक के सिवा कुछ नहीं निकलता है। तबलीगी जमात के अमीर साहब ने कहा, हमारा खलीजा जलता है कहते हुए कुफ्र नखले कुफ्र कुफ्र नबाशद कहते हुए 100 बार हमें सोचना पड़ता है। मोहतरम ने यह भी कहा कि रूए जमीन पर 2 मुकद्दस मुकामात हैं, एक बैतुल्लाह है और दूसरा हमारा निजामुद्दीन औलिया का मरकज है। आपको इसकी इत्तला है? देख लीजिए देवबंद के मुफ्ती साहब का फतवा, उलमाए किराम का फतवा देख लीजिए। आप किस खुशफहमी में हैं, किस खुशफहमी में आप हैं? आपके पास अल्लाह की किताब है, आपके पास जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, आपके पास सहाबे किराम के अखवाल हैं, आसार हैं, आपके पास सहाबे किराम के बेहतरीन नमूने आपके पास हैं। दावत अहले हदीस किताबुल्लाह पर अमल की दावत है, दावत अहले हदीस जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को मजबूती से थामने की दावत है। मेरे भाइयों, मेरा आपसे एक सवाल है कि दुनिया में कोई ऐसी हस्ती मौजूद है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, कि जिनसे कोई खता सरजद ना हो? क्या दुनिया में ऐसी कोई हस्ती मौजूद है जिनके दिल, जिनके पास दीन का सारा इल्म मौजूद हो?
दीन का सारा इल्म अगर किसी के पास था तो वो सिर्फ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास था, वो आपके अलावा किसी के पास दीन का सारा इल्म नहीं था। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु कितने मसाइल नहीं जानते थे, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु कितने मसाइल का इल्म नहीं था। उसी तरह उस्मान गनी को, हजरत अली बिन अबी तालिब को, दुनिया में अगर मसलक बनाना जायज़ और सही होता, मसलकों की बुनियाद पर दीन इस्लाम को तकसीम करना सही होता, सिद्दीकी जमात होती, फारूखी जमात होती, उस्मानी जमात होती, उलवी जमात होती। मेरे इस्लामी भाइयों, आपको मालूम होना चाहिए कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सहाबे किराम सुन्नतों पर अमल फरमाते थे, किताब व सुन्नत उनके लिए मियार था। उसके बाद मेरे भाइयों, सहाबे किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के बाद तकरीबन 400 सदी के बाद, इस वक्त जो है जो मौजूदा मजाहिब हैं, 4 सदी के बाद ये मौजूदा मजाहिब वजूद में आए। मैं आपको बताना चाहता हूँ दावत अहले हदीस क्या है। दावत अहले हदीस सिरात मुस्तकीम की दावत है, सिरात मुस्तकीम सीधा रास्ता, सिरात अल्लज़ीन अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दाल्लीन। मेरे भाइयों, हम ये भी दुआ करते हैं कि अल्लाह मग़ज़ूब जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ है वो रास्ता सिरात मुस्तकीम नहीं है, और जो गुमराह हो गए हैं वो रास्ता सिरात मुस्तकीम नहीं है। मग़ज़ूब से मुराद यहूदी है, ज़ालिम से मुराद नसारा। सुबह शाम हर नमाज में, हर रकात में हम दुआ पढ़ते हैं कि अल्लाह यहूदियों के रास्ते से, ईसाइयों के रास्ते से बचा हमको, ये मग़ज़ूब हैं, ये गुमराह हैं। यहूदियों की गलती क्या थी? यहूदियों की मग़ज़ूब क्यों हो गए? यहूदी मग़ज़ूब इसलिए हुए कि उनके पास इल्म था, अमल नहीं था। उनके पास इल्म था, अमल नहीं था। उनके पास इल्म होने के बावजूद अल्लाह ताला के अहकाम में वो तगय्युर, तबद्दुल, रद्दोबदल किया करते थे। और ज़ालिम ईसाई गुमराह इसलिए हो गए कि बगैर इल्म के वो अमल करते थे, इल्म नहीं होता था लेकिन अमल करते थे। मेरे भाइयों, जमात अहले हदीस को इन दोनों रास्तों से हट के सिरात मुस्तकीम से, सिरात मुस्तकीम की दावत दी जाती है। सिरात मुस्तकीम की दावत यह है कि आप अल्लाह की किताब को एक हाथ में, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को एक हाथ में लेकर के चले, और सहाबे किराम का उस्वा, सहाबे किराम के आसार भी हमारे लिए हुज्जत हैं और हमारे लिए नमूना है। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतुल खुल्फाए राशिदीन महदीन अज़ू अलैहिम मिन नवाजिज़। तुमको चाहिए कि मेरी सुन्नतों को, सहाबा की सुन्नतों को लेकर के चलें, मजबूती से पकड़े हैं उसको। हमारे बहुत से भाई, जब उनसे कहा जाता है जमात हदीस की दावत क्या है, कहते अल्लाह की किताब, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें। मैं आपसे गुजारिश करूंगा, अल्लाह की किताब, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सहाबे किराम की भी सुन्नतें, सहाबे किराम के भी आसार, सहाबे किराम के भी अखवाल, सारे अइमे मुज्तहिदीन ने, सारे सहाबे किराम ने, और खुद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तालीम दी है कि सबसे पहले दीन की, किस दीन के किसी भी मसले में अल्लाह की किताब को देखा जाए, अल्लाह की किताब की तफसीर, तशरीह, तफहीम सुन्नत से देखा जाए, और फिर सुन्नत के बाद सहाबे किराम के आसार, अखवाल को देखे जाए। अगर अल्लाह की किताब में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में, सहाबे किराम के आसार में हमें कोई नमूना ना मिले, ऐसी सूरत में हमको चाहिए कि हम इज्तिहाद करें। अगर हमारे पास सलाहियत है, इज्तिहाद नहीं है, नहीं कर सकते हैं, तो किसी भी मुअय्यन इमाम की तखलीद के बजाय जिस आलिम, जिस फाजिल की बात किताब व सुन्नत से करीब हो उसकी बात को ली जाए। ये जमात अहले हदीस की दावत है, सिरात मुस्तकीम की ये दावत है। अब चूंकि हमारे पास मौलाना अब्दुल अजीम साहब गालिबन तशरीफ ला चुके हैं जी, जैसे मौलाना तशरीफ ला रहे थे, अब मेरी तकरीर का टेम्परेचर भी आहिस्ता आहिस्ता उतर रहा था, अब आप उनको सुनना चाहते हैं जी, आप उनको सुनना चाहते हैं, ठीक है। मैं ये बता रहा था आप हजरात को कि जमात अहले हदीस की दावत, बस 5 मिनट में बता दूं आपकी मालूमात के लिए, जमात अहले हदीस अल्लाह की किताब, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने वाली हदीस। अल्लाह की किताब कुरान को भी कहा गया है हदीस, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को हदीस कहा जाता है। अहले हदीस का मतलब ये है अल्लाह की किताब पर भी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर भी अमल करने वाले। ये जमात कितनी पुरानी है, किन किताबों में इनका नाम आया है? पहले यही तो जमात थी, 400 साल के बाद सारी जमातें हुई,
नौजवानों से, बुजुर्गों से मैं ही गुजारिश करूंगा, आपका हर काम, आपका दावती काम, आपका तसनीफी तालीफी काम, रिफाही काम, खिदमत खल्क का हर काम जमात अहले हदीस के नाम पर, जमात अहले हदीस की स्टेज पर होना चाहिए। जमात अहले हदीस कर्नाटक और गोवा अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन एक साल सवा साल के अंदर 14 अजला का दौरा कर चुकी है और हर जगह कामयाब प्रोग्राम हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अगर मैं ये कहूं तो इसमें कोई मुबालगा नहीं होगा, इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह अगर जमात के अंदर यही बेदारी है तो इंशाअल्लाह चंद सालों में जमात इस हिंदुस्तान की, इस जुनूब की, कर्नाटक की जमात अहले हदीस सबसे अजीम जमात और सबसे बड़ी जमात होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला हमको और आपको सबको किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह पर अमल की तौफीक अता फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि नबी व आखिर अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।